हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल केमसाइक्लोपीडिया में बहुत बहुत स्वागत है। सो आज हम सॉल्यूशंस एंड कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज का सिक्स्थ लेक्चर लेके आए हैं। हमारे प्रीवियस लेक्चर्स के लिंक ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और सॉल्यूशंस एंड कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज के सारे फ्री पीडीएफ नोट्स हमने ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए। आज के लेक्चर में हम लोग एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास एंड वेंट ऑफ फैक्टर डिस्कस करेंगे एंड वी विल बी डूइंग लॉट ऑफ न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन दिस। चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं विद टुडेज लेक्चर। सो स्टूडेंट्स, लेट अस फर्स्ट समराइज व्हाट एवर वी हैव कवर्ड फ्रॉम दिस चैप्टर। ओके, सो कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज आर ऑब्टेन्ड व्हेन नॉन वोलाटाइल सोल्यूट इज गेटिंग एडेड टू द वोलाटाइल सॉल्वेंट। व्हेन नॉन वोलाटाइल सोल्यूट इज नॉन इलेक्ट्रोलिटिक, दैट इज इट डज नॉट अंडरगो डिसोसिएशन or association in the solution, then the observed or experimental value of colligative property is same to the calculated value or theoretical value of colligative property. Now, in case of non-electrolytic and non-volatile solute, we will be using these formulas, correct? These formulas will give you the calculated value of colligative properties. Next, we will get deviations in case of electrolytic solutes. So, students, now let us start with the colligative properties of electrolytes. So, electrolytes are the substances whose aqueous solutions or molten forms conducts electricity. Electrolytes undergo dissociation in the solution. Let us take example of an NaCl. NaCl is an electrolyte. Okay, as we add NaCl into water, then it dissociates into Na plus ions and the Cl minus ion. So, aqueous solution of NaCl conducts electricity. Electrolytes undergo dissociation in the solution. For example, dekho. So we all know that colligative properties are directly proportional to number of solute particles and colligative properties are inversely proportional to the molar mass of solute. So in case of electrolytic solute, as solute undergoes dissociation, the observed number of moles kya ho jayega? Increase ho jayega. Hence, observed value of colligative property will increase and the observed value of molecular mass of solute kya ho jayega? Kam ho jayega. Let us discuss the example of NaCl. Now, in case of NaCl, agar NaCl dissociate hota hai, to it gives Na plus ions and Cl minus ions. Hum log ne lete samay ek hi mole liya tha. लेकिन जैसे NaCl पानी में डिसॉल्व होगा, वैसे हमारे पास 1 मोल ऑफ Na प्लस एंड 1 मोल ऑफ Cl माइनस आएगा, तो वी हैव इंक्रीज्ड द नंबर ऑफ मोल्स, करेक्ट। सो अगर नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स बढ़ गया तो ऑब्जर्व वैल्यू ऑफ कोलिगेटिव प्रॉपर्टी भी बढ़ जाएगी, है ना। और वी ऑल नो दैट कोलिगेटिव प्रॉपर्टी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू मोलर मास, तो ऑब्जर्व मॉलिक्यूलर मास क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा, समझा। सो इन ऑर्डर टू कैलकुलेट कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज ऑफ electrolytic solutions, we have to introduce the factor called as Wantoff factor. So students, yaad rakhna, in case of electrolytic solutes, the formulas which we have covered earlier were not valid. So they need to undergo some modification. In case of electrolytic solutes, jaise number of solute particles badh jata hai, waise colligative property kya ho jayega? Badh jayega na. Matlab, observed molecular mass kya ho jayega? Kam ho jayega. That means, in case of electrolytic solute, observed molecular mass is not equal to the calculated molecular mass, then that is why they said to show abnormal molecular mass. So students, let us now start with the abnormal molecular mass. So when a molecular mass of substance determined by studying any of the colligative properties comes out to be different than the theoretically expected value, then substance is said to show abnormal molecular mass. Okay, so abnormal molecular masses are observed in any one of the following cases. So these cases are very, very important. So case number one, when solution is non-ideal, that is solution is not dilute, when the solute undergoes association in the solution and when the solute undergoes dissociation in the solution. So to calculate the extent of association or dissociation, Wantoff in 1880 introduced the factor called as Wantoff factor and its symbol is I. Wantoff factor, it is defined as the ratio of experimental or observed value of colligative property to the calculated or theoretical value of colligative property. Yaad rakhna students, experimental value and observed value, they are same, correct, and calculated value or theoretical value, they are same. So I is a
एक्सपेरिमेंटल और ऑब्जर्व वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी डिवाइडेड बाई थियोरेटिकल और कैलकुलेटेड वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। सो आई को हम लोग और बोल सकते हैं ऑब्जर्व नंबर ऑफ मोल्स अपॉन कैलकुलेटेड नंबर ऑफ मोल्स, बिकॉज कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ मोल्स। नेक्स्ट, कैलकुलेटेड मॉलिक्यूलर मास अपॉन ऑब्जर्व मॉलिक्यूलर मास, ये उल्टा रहेगा क्योंकि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू मोलर मास। एग्जाम्पल है, देखो ऑब्जर्व डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट अपॉन कैलकुलेटेड डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, है ना, दिस रेशियो वी विल टेक। एंड वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड स्टूडेंट्स दैट कैलकुलेटेड वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हम लोग जो अर्लियर फॉर्मुलाज पढ़ाया ना उससे हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, सो मॉडिफिकेशन ऑफ एक्सप्रेशंस ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज एज फॉलोज, ऑब्जर्व कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी इज इक्वल टू आई इन टू कैलकुलेटेड वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। सो रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर क्या रहता है, पी नॉट माइनस पी अपॉन पी नॉट इज इक्वल टू आई इन टू एक्स टू। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट डेल्टा टी बी इज इक्वल टू आई इन टू के बी इन टू एम। डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट क्या रहता है, डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू आई इन टू के एफ इन टू एम। ऑस्मोटिक प्रेशर इज पाई इज इक्वल टू आई इन टू सी आर टी। हियर वी हैव इंट्रोड्यूस द फैक्टर कॉल्ड एज वैंट हॉफ फैक्टर। नाउ स्टूडेंट्स याद रखो दिस फॉर्मूलाज आर एप्लीकेबल फॉर ऑल काइंड ऑफ सोल्यूट्स, बोथ इलेक्ट्रोलिटिक एज वेल एज नॉन इलेक्ट्रोलिटिक सोल्यूट्स, करेक्ट। क्योंकि जब हम लोग ये फॉर्मूलाज को हम लोग नॉन इलेक्ट्रोलिटिक सोल्यूट्स के लिए यूज करेंगे, देन फॉर नॉन इलेक्ट्रोलिटिक सोल्यूट आई इज इक्वल टू वन, एंड दैट्स व्हाई दिस फॉर्मूला विल बिकम लाइक अ अर्लियर फॉर्मूलाज। सो लेट अस डिस्कस फॉर केस वन, व्हेन सोल्यूट अंडरगोज डिसोसिएशन। जैसे सोल्यूट डिसोसिएट होगा स्टूडेंट्स तो क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा ना। सो इन डिसोसिएशन ऑब्जर्व्ड नंबर ऑफ सोल्यूट पार्टिकल्स आर ग्रेटर देन कैलकुलेटेड नंबर ऑफ सोल्यूट पार्टिकल्स। जैसे कि मैंने यहाँ पे वन मोल ऑफ NaCl लिया लेकिन मुझे मिला कितना, वन प्लस वन टू, दैट इज वाई ऑब्जर्व्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी विल बी ग्रेटर देन कैलकुलेटेड वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, एंड ऑब्जर्व्ड मॉलिक्यूलर मास इज लेस देन द कैलकुलेटेड मॉलिक्यूलर मास। सो व्हाट इज आई, आई इज द रेशियो ऑफ ऑब्जर्व्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी अपॉन कैलकुलेटेड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। तो ऑब्जर्व्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बड़ा होने के कारण वो जो आई रहेगा का न्यूमरेटर बड़ा रहेगा ना, मतलब आई विल बी ग्रेटर देन वन। सो फॉर डिसोसिएशन आई इज ग्रेटर देन वन। सो लेट अस डू सेकंड केस, व्हेन सोल्यूट अंडरगोस एसोसिएशन। एसोसिएशन मतलब क्या होता है, दिस एसिटिक एसिड मॉलिक्यूल्स गेट्स एसोसिएटेड टू फॉर्म डाइमर। तो स्टूडेंट्स ये कैसा होता है, देखो एसोसिएशन, नाउ टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एसिटिक एसिड्स गेट्स एसोसिएटेड टू फॉर्म ए डाइमर CH3COH ट्वाइस, करेक्ट, दिस इज कॉल्ड एज डाइमर। तो होता क्या है, CH3 C डबल बॉन्ड O बॉन्ड O बॉन्ड H, दूसरा और एक एसिटिक एसिड मॉलिक्यूल लेते हैं ऐसे, उसको इस तरह से ड्रॉ करेंगे, ये H और ये O, करेक्ट, दिस इज द हाइड्रोजन बॉन्डिंग, दिस इज द हाइड्रोजन बॉन्डिंग, सो दे फॉर्म ए डाइमर। नेक्स्ट, इन एसोसिएशन ऑब्जर्व्ड नंबर ऑफ सोल्यूट पार्टिकल्स क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा देन कैलकुलेटेड, बिकॉज हम लोगों ने यहाँ पे टू मोल्स लिया लेकिन हमको मिला कितना, यहाँ पे वन मोल मिला। देयरफॉर ऑब्जर्व्ड वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी इज लेस देन द कैलकुलेटेड वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। देयरफॉर ऑब्जर्व्ड मॉलिक्यूलर मास इज ग्रेटर देन द कैलकुलेटेड मॉलिक्यूलर मास, सो दैट मीन्स आई इज लेस देन वन फॉर सोल्यूट अंडरगोज एसोसिएशन, क्लियर। लेट अस डिस्कस थर्ड केस, नो डिसोसिएशन एंड नो एसोसिएशन। सो नॉन इलेक्ट्रोलिटिक सोल्यूट सच एज यूरिया, ग्लूकोज, सुक्रोज, दिस आर द एग्जाम्पल्स ऑफ सोल्यूट्स, इन दे डजंट अंडरगो डिसोसिएशन और एसोसिएशन। सो इन केस ऑफ दिस टाइप ऑफ सोल्यूट्स ऑब्जर्व्ड नंबर ऑफ सोल्यूट पार्टिकल्स आर इक्वल टू द कैलकुलेटेड नंबर ऑफ सोल्यूट पार्टिकल्स, देयरफॉर ऑब्जर्व्ड वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी इज इक्वल टू द कैलकुलेटेड वैल्यू, एंड ऑब्जर्व्ड मॉलिक्यूलर मास इज इक्वल टू कैलकुलेटेड मॉलिक्यूलर मास, देयरफॉर आई इज इक्वल टू वन, करेक्ट। दैट इज व्हाई आई टोल्ड यू दैट विद दिस फॉर्मुलास मॉडिफाइड एक्सप्रेशंस विल रिड्यूस टू द अर्लियर एक्सप्रेशन फॉर नॉन इलेक्ट्रोलिटिक सोल्यूट्स, दैट इज व्हाई वी विल बी यूजिंग मॉडिफाइड एक्सप्रेशन इन ऑल केसेस, समझा। सो स्टूडेंट्स नाउ वी विल डू वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप बिटवीन डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अल्फा एंड वैंट ऑफ फैक्टर आई। सो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन इज द फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स डिसोसिएटेड इन द सोल्यूशन। सो अल्फा क्या है, अल्फा इज इक्वल्स टू नंबर ऑफ मोल्स डिसोसिएटेड अपॉन टोटल नंबर ऑफ मोल्स टेकन। फॉर एग्जाम्पल सपोज अगर हमारे पास 10 मोल्स है, 10 मोल्स में से 8 मोल्स डिसोसिएट हो गए, तो अल्फा क्या आएगा, 8/10, ठीक है। सो सपोज इफ आई हैव इन जनरल इलेक्ट्रोलाइट AXBY, पहले को ये डिसोसिएशन समझा देता हूं, लेट अस अंडरस्टैंड डिसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट इन जनरल, ओके। सो दिस इज द इन जनरल रिप्रेजेंटेशन ऑफ एन इलेक्ट्रोलाइट। बिफोर डूइंग दिस डिसोसिएशन आई विल गिव यू सम एग्जांपल्स,
लेट से BaCl2। सो BaCl2 में नंबर ऑफ बी आयंस कितने हैं? 1 है, एंड नंबर ऑफ सीएल आयंस कितने हैं? 2 है। इट डिसोसिएट्स टू गिव यू Ba+2 प्लस 2Cl-, ठीक है। सो दिस वन रिप्रेजेंट्स नंबर ऑफ Ba+2 आयंस एंड दिस वन रिप्रेजेंट द चार्ज ऑफ Cl आयन। लाइकवाइज दिस टू रिप्रेजेंट्स नंबर ऑफ Cl- आयंस एंड दिस टू रिप्रेजेंट द चार्ज ऑफ बेरियम आयन। सो दिस नंबर रिप्रेजेंट नंबर ऑफ दिस आयन एंड चार्ज ऑफ अदर आयन एंड दिस टू रिप्रेजेंट्स नंबर ऑफ Cl आयन एंड चार्ज ऑफ बेरियम आयन। क्लियर? टू अंडरस्टैंड दिस मोर क्लियरली लेट अस गिव वन मोर एग्जांपल Al2SO4 thrice। सो दिस अंडरगोज डिसोसिएशन टू 2Al+3 प्लस 3SO4 2-। सो यहां पे ये जो 2 है इट इज अ नंबर ऑफ एल्यूमिनियम आयंस एंड चार्ज ऑफ SO4 आयन एंड दिस 3 इज अ नंबर ऑफ SO4 आयन एंड चार्ज ऑफ एल्यूमिनियम आयन। तो लाइकवाइज दिस X रिप्रेजेंट्स नंबर ऑफ A आयंस एंड चार्ज ऑफ B आयन। सो X A एंड दिस Y रिप्रेजेंट्स नंबर ऑफ B आयन एंड चार्ज ऑफ A आयन। सो इट बिकम्स XaY+ YbX-। समझा? सो यहां पे इनिशियल नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं? 1 है। तो इनिशियली जो कि रिएक्टेंट ही होता है इसके लिए उसका नंबर ऑफ मोल्स कितना लेंगे हम लोग? 1 लेंगे। और प्रोडक्ट का नंबर ऑफ मोल्स 0 रहेगा बिकॉज नो डिसोसिएशन हैज अकर्ड। ऑब्जर्व नंबर ऑफ मोल्स कितना रहेगा? सो स्टूडेंट्स इसको कैसे लिखने का ध्यान से सुनो। सो अभी हम लोगों ने देखा AxBy इट डिसोसिएट्स टू गिव यू XaY+ YbX-। सो इनिशियली लेट अस से इसका कोएफिशिएंट क्या है? 1। तो इनिशियली लेट अस अज्यूम दैट इट हैज ओनली 1 नंबर ऑफ मोल और प्रोडक्ट का नंबर ऑफ मोल्स तो क्या रहता है? 0 रहता है। सो मोल्स आफ्टर डिसोसिएशन क्या हो जाएगा? इट 1-α, ठीक है। सो ये अल्फा डिसोसिएट हो गया, करेक्ट? सो अल्फा अमाउंट डिसोसिएट हो गया, इनिशियली 1 था, अल्फा मोल्स डिसोसिएट हो गया तो 1-α बच गया, ठीक है। सो ये अगर अल्फा मोल्स कम हुआ तो ये अल्फा मोल्स फॉर्म हो जाएगा, ये अल्फा मोल्स फॉर्म हो जाएगा और क्या करना है? इसको उसके कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। जैसे कि देखो 1 मोल ऑफ दिस इलेक्ट्रोलाइट आफ्टर डिसोसिएशन गिव्स एक्स मोल्स ऑफ दिस। सो अगर ये अल्फा मोल खत्म होता है तो कितना बनेगा? एक्स इंटू अल्फा बनेगा, है ना। 1 मोल अगर एक्स मोल देता है तो अल्फा मोल विल बिकम एक्स इंटू अल्फा। वैसा ही किया, समझा? बेसिकली क्या करो, इसको अल्फा लिखो, इसको अल्फा लिखो, इसको अल्फा लिखो, बाद में इसका स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट से इसको मल्टीप्लाई करो और इसके स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट को इसको मल्टीप्लाई करो, काम हो जाएगा, ठीक है। दिस इज अ V2। अंडरस्टूड स्टूडेंट्स? सो टोटल ऑब्जर्व नंबर ऑफ मोल्स कितना रहेगा? 1-α + X-α + Y-α। सो लेट्स टेक अल्फा कॉमन फ्रॉम हियर। सो 1-α + X+Y-α। सो स्टूडेंट्स X+Y क्या है? टोटल नंबर ऑफ मोल्स ऑफ प्रोडक्ट्स। सो लेट अस अज्यूम दैट X+Y बी N-, दैट N- इज अ टोटल नंबर ऑफ मोल्स ऑफ प्रोडक्ट मॉलिक्यूल्स, ठीक है। सो ऑब्जर्व नंबर ऑफ मोल्स क्या आएगा फिर? 1-α + N-α। लेट अस टेक अल्फा कॉमन हियर, so it will become 1 + N-1 × α, and theoretically how many moles we have taken? We have taken only 1 mole, so theoretical number of moles are only 1. So what is I is observed number of moles upon calculated number of moles, and it is becoming 1 + N-1 × α / 1. So I ko rearrange karenge, then we will get alpha is equals to I - 1 / N-1. This is the relationship between degree of dissociation and Van 't Hoff factor. So what is Van 't Hoff factor, students? Van 't Hoff factor is calculated molecular mass upon observed molecular mass. So let us put this value and we will get this alpha in terms of observed molecular mass and calculated molecular mass. This is for dissociation. Samjha? Aur ye N- kya hai? Total number of moles of products. Yaad ho gaya? So now let us see the relationship between degree of association and Van 't Hoff factor. So similarly, degree of association is also represented by symbol alpha. So degree of association is defined as the fraction of total substances that exist in the form of associated molecule. So same manner mein alpha ko kaise define karenge? Number of moles associated upon total number of moles taken. Wahan pe kya tha? Number of moles dissociated upon total number of moles taken, right? So suppose n molecules of solute A associate to form the associated molecule An, so that we have an equilibrium like this. N number of A associates to give An. So initially मान लो इसका number of moles 1 है,
ठीक है, इसका नंबर ऑफ मोल्स क्या रहेगा, जीरो। सो नंबर ऑफ मोल्स एट इक्विलिब्रियम क्या रहेगा, वन माइनस अल्फा, और इसका क्या रहेगा, अल्फा बाय एन। लेट अस अंडरस्टैंड दिस, हमने क्या टेक्निक बताया था स्टूडेंट्स, एन नंबर ऑफ ए आर एसोसिएटिंग टू फॉर्म ए एन टाइम्स, इसका इनिशियल नंबर ऑफ मोल्स वन मानना है, बट इसका कोएफिशिएंट क्या है बच्चों, एन है ना, तो बेटर वे क्या करो, डिवाइड बोथ साइड्स बाय एन, तो क्या हो जाएगा, वन इंटू ए है ना, इट गिव्स वन अपॉन एन ए एन, इनिशियल मोल्स इसका क्या करना है, इसका नंबर ऑफ मोल्स वन लेना है, इसका जीरो लेना है, एट इक्विलिब्रियम क्या हो जाएगा, ये वन माइनस अल्फा हो जाएगा और ये अल्फा हो जाएगा। हमने क्या सिखाया था, इसको इसके स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर लो, इसको इसके स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर लो, हो गया, दिस इज हाउ वी डू, समझा, वही तो कराया इधर, ठीक है। स्टोइकोमेट्री क्या कहता है, अगर ये अल्फा मोल गया तो ये अल्फा बाय एन प्रोड्यूस होगा, है ना। सो एन इज अ टोटल नंबर ऑफ रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स टेकन, फॉर डाइमराइजेशन एन इज टू, फॉर ट्राइमराइजेशन एन इज थ्री, सो टोटल ऑब्जर्व्ड मोल्स आर 1 माइनस अल्फा प्लस अल्फा बाय एन, दैट इज इक्वल्स टू 1 प्लस 1 अपॉन एन माइनस 1 इंटू अल्फा। सो थियोरेटिकली नंबर ऑफ मोल्स कितना है, 1। सो आई क्या है, ऑब्जर्व्ड नंबर ऑफ मोल्स अपॉन कैलकुलेटेड नंबर ऑफ मोल्स, ये अपना रिलेशनशिप बन गया, अल्फा इज इक्वल्स टू एन इंटू 1 माइनस आई अपॉन एन माइनस 1। सो इफ यू पुट वैल्यू ऑफ एस एम कैलकुलेटेड अपॉन एम ऑब्जर्व्ड, सो अल्फा को यहाँ पे पुट करेंगे, वी विल गेट रिलेशनशिप बिटवीन मॉलिक्यूलर मास एंड अल्फा, दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन वैन टॉफ फैक्टर एंड अल्फा, एंड ये मॉलिक्यूलर मास के केस में, ठीक है। सो स्टूडेंट्स लेट अस डू सम एग्जांपल्स। एग्जांपल नंबर 1, 0.2 मोलल एक्वस सॉल्यूशन ऑफ KCl फ्रीजेस एट -0.680 डिग्रीज, कैलकुलेट आई एंड पाई एट 0 डिग्रीज एंड Kf फॉर वाटर इज 1.86 केल्विन केजी पर मोल। सो देखो गिवन डेटा, यहाँ पे सॉल्यूट क्या है, KCl, सॉल्वेंट क्या यूज किया, वाटर, तो यहाँ पे 0.2 मोलर एक्वस सॉल्यूशन, तो मोलैलिटी ऑफ सॉल्यूशन कितनी है, 0.2 मोलर, एंड इट फ्रीजेस एट -0.680 डिग्रीज, तो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन इज -0.68 डिग्रीज, और ये एक्वस सॉल्यूशन है ना, तो यहाँ पे टी एफ नॉट क्या रहेगा स्टूडेंट्स, 0 डिग्रीज। सो फ्रॉम दिस डेटा वी कैन कैलकुलेट ऑब्जर्व डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, राइट, एंड दे हैव फाउंड आउट द फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन एज -0.68 डिग्रीज। सो इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे, यू विल गेट ऑब्जर्व वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, करेक्ट। हमें क्या पूछा है, आई पूछा है, आई क्या है, ऑब्जर्व वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बाई थियोरेटिकल वैल्यू। कैलकुलेटेड वैल्यू ऑफ डेल्टा टी एफ कैसे फाइंड आउट करेंगे, उसके लिए मोलैलिटी दी है, के एफ दिया है। सो KCl इज एन इलेक्ट्रोलिटिक सोल्यूट एंड इट अंडरगोस डिसोसिएशन इन द सोल्यूशन, KCl डिसोसिएट्स टू गिव के प्लस एंड सी एल माइनस। सो डेल्टा टी एफ कैलकुलेटेड कितना रहेगा, के एफ इंटू एम, के एफ दिया, एम दिया, तो यहां पे ये केजी और ये केजी कैंसिल, ये मोल कैंसिल, आंसर किसमें आएगा, 0.372 केल्विन, दिस इज द कैलकुलेटेड वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। सो स्टूडेंट्स याद रखो, हियर इट इज अ कैलकुलेटेड वैल्यू एंड हियर इट इज अ ऑब्जर्व वैल्यू, ऑब्जर्व वैल्यू ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी इज हायर देन द कैलकुलेटेड वैल्यू, सो दिस इंडिकेट्स दैट सॉल्यूट इज अंडरगोइंग डिसोसिएशन इन द सॉल्यूशन। सो नाउ आई क्या है, I is delta TF observed by delta TF calculated. If you take the ratio, I is greater than 1. ठीक है? So, यहाँ पे pi observed कैसे निकालेंगे? Pi observed is equals to I into C into RT. तो students, यहाँ पे याद रखो, हमें question में molality दिया है. Okay? So, यहाँ पे हमने molality को molarity करके use किया है. We have taken here molality equal to molarity. Why? Because as it is an aqueous solution, density of aqueous solution is 1. That's why we can do this. And unit calculation क्या रहेगा? Moles, moles gets cancel. Kelvin, Kelvin cancel. Liters, liters cancel. Answer किसमें आएगा? Answer will come in atmosphere. This is the observed value of osmotic pressure. Let's do next numerical. 0.01 molal aqueous solution of formic acid freezes at -0.021 degree. This is a freezing point of solution and it is a observed value. And calculate the degree of dissociation. मतलब हमें क्या find out करना है? Alpha find out करना है. Kf भी दिया है. ठीक है? So, given data, formic acid. Formic acid का formula क्या है? HCOOH. And solvent क्या है? Water. Molality दी है. And freezing point of solution दिया है. This is the observed value. तो यहां से हमें observed value of colligative property मिलेगा. That is delta Tf observed is equals to
TF naught minus TF. So this will give this value. Now जैसे कि हमने बताया था delta TF has got same unit in Kelvin as well as in degrees and KF for water भी हमें दिया है. So यहां पे याद रखो this formic acid in water dissociate to give H plus ions and HCOO minus ions. तो यहां पे total number of product molecules कितना है 1 plus 1 2. N dash क्या indicate करता है? N dash indicates number of product molecules. Now calculated value of colligative property कैसे find out करेंगे हम लोग? That is delta TF calculated is equals to KF into M. Earlier formula we will use. So 1.86 into 0.01. Then यहाँ पे भी unit calculation अगर हम लोग करेंगे, so it becomes ये mole और ये mole गए घूमने, ये kg cancel. समझा? Answer किस में आएगा? Kelvin में. So I क्या है अपना? I is observed value of delta TF upon calculated value of delta TF. So if you take this, I is coming out to be greater than 1, that means this solute is undergoing dissociation. Samjha? Now, hume kya nikalna hai? Degree of dissociation. What relationship we have discussed? Relationship between degree of dissociation and Van 't Hoff factor. Kya hai? Alpha is equals to I minus 1 upon N dash minus 1. I kya hai? 1.129. Right? N dash kya hai? 2. So alpha kitna hai? 0.129. Theek hai? Let us do next numerical. Which of the following solutions will have maximum boiling point elevation and which have minimum freezing point depression? मतलब किसका delta T भी maximum होगा, किसका delta TF कम होगा, ऐसा पूछते हैं. तो चार cases दिए, तो हर एक का individually calculate करते हैं and then we will compare. तो चलो हम लोग start करते हैं. So delta TB observed is I into KB into M and delta TF observed is I into KF into M. So जो delta TB हो या TF हो, उनका observed value किसके ऊपर depend करता है? I के ऊपर और M के ऊपर. So as I and M increases, observed value of delta TB and delta TF will also increase. ठीक है? So let's do in case 1. Here we are assuming that as all electrolytes are strong, we will assume complete dissociation. मतलब alpha जो रहेगा, that will be approximately equal to 1. ठीक है? Let's discuss dissociation of 0.1 molar KCl. ठीक है? So KCl dissociates to give you K plus and Cl minus n. तो इसका initial number of moles हम लोगों ने 1 माना है, तो product का क्या रहेगा? 0 रहेगा. ये बाद में 0 होगा, ये 1 होगा, ये 1 होगा. Let us discuss ये कैसे आया. So students, KCl it dissociate to give you K plus and Cl minus n, है ना? इसको हम लोग 1 मानते, ये 0 रहेगा, ये 0 रहेगा. बाद में ये 1 minus alpha रहेगा, ये alpha रहेगा, ये alpha रहेगा. बट ये क्वेश्चन में हम लोगों ने alpha को approximately 1 लेना है. So इसको अगर मैं alpha को 1 put करता हूं, तो ये 1 minus 1 क्या हो जाएगा बच्चों? 0 हो जाएगा ना? ये 1 हो जाएगा, ये 1 होगा. वही तो मैंने इधर लिखा है. Clear? Next. So observed number of moles कितना आया? 1 plus 1, 2 आया. Theoretical number of moles 1. So I क्या आएगा? Observed number of moles by theoretical number of moles. That is I is equal to 2. So delta TB observed here, I into KB into M. I 2 है. उसका M molality कितना है? 0.1 है. That means delta TB observed is 0.2 into KB. Delta TF observed will be क्या रहेगा? 0.2 into KF. So let's discuss for 0.05 molar NaCl solution. Correct? So this is the NaCl solution का dissociation. I का value 2 आएगा, है ना? Same as we have done in earlier example, है ना? Observed value कितना आएगा? 2 into KB into 0.05, that is 0.1 into KB. And observed value of delta TF कितना आएगा? I 0.1 into KF. Let's do in third example, AlPO4, initial number of moles. Same इस तरह से dissociation होगा. I 2 है. If you calculate observed value of delta TB कितना आता है? 2 into KB. Observed value of delta TF कितना आता है? 2 into KF. MgSO4 के केस में भी सेम है. So students याद रखो, सारे केसेस में I का वैल्यू 2 आ रहा है. ठीक है? तो जो observed value of delta TB रहेगी वो सिर्फ M के ऊपर रहेगी. तो जिसका M ज्यादा रहेगा उसका observed value of delta TB ज्यादा रहेगा. समझा? So 1 molar AlPO4 has maximum boiling point elevation and 0.05 molar NaCl has least freezing point depression. Let's do the third numerical. 2 grams of benzoic acid dissolved in 25 grams of benzene shows the depression in freezing point equal to 1.62 Kelvin. So molar depression constant KF for benzene is 4.9 Kelvin kg per mole. What is the percentage association of the acid if it forms dimer? So bachcho yahan pe dimer form ho raha hai, matlab N kya rahega? N will be equal to 2. Correct? Let's write given data first. 2 grams of benzoic acid diya hai. So solute hai benzoic acid and solvent hai benzene. So yahan pe bachcho bahut important baat hai. Students yahan pe sabko fasate.
सो एंट्रेंस एग्जाम में कैसे पूछते हैं, देखो सपोज अगर हमें बेंजोइक एसिड बोला है और वी आर एडिंग बेंजोइक एसिड इन वॉटर, देन दिस बेंजोइक एसिड इन वॉटर इट विल अंडरगो डिसोसिएशन. दिस पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, लाइक दिस. बट एज वी एड बेंजोइक एसिड इन बेंजीन इट अंडरगोज एसोसिएशन. याद रखना, दैट्स अ डिफरेंस. तो सॉल्वेंट प्लेस वेरी इंपॉर्टेंट रोल हियर. ठीक है, सो व्हाइल सॉल्विंग क्वेश्चन लाइक दिस वी हैव टू फोकस ऑन सॉल्वेंट. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट नोट स्टूडेंट्स. ठीक है, नेक्स्ट मास ऑफ बेंजोइक एसिड दिया है 2 grams. मोलर मास ऑफ बेंजोइक एसिड कैलकुलेट करेंगे, इट कम्स आउट टू बी 122 grams per mole. डेल्टा टी एफ ऑब्जर्व दिया है 1.62 kelvin. मास ऑफ बेंजीन दिया है 25 grams. को यहाँ पे केजी में कन्वर्ट करना है, 0.025 kg. सो केएफ फॉर बेंजीन कितना है, 4.9 kelvin kg per mole. सो एज इट फॉर्म्स डाइमर एन क्या रहेगा, 2 रहेगा. तो उन्होंने क्या पूछा है, डिग्री ऑफ एसोसिएशन पूछा, दैट इज अल्फा. सो लेट्स फर्स्ट कैलकुलेट आई, देन वी कैन हैव अ रिलेशनशिप बिटवीन डिग्री ऑफ एसोसिएशन एंड वेंटॉफ फैक्टर आई, एंड फ्रॉम दैट वी कैन कैलकुलेट अल्फा. दिस इज द स्ट्रेटेजी. तो चलो हम लोग पहले मोलालिटी कैलकुलेट करते हैं. ठीक है ना, W2 अपॉन M2 इनटू W1 इन केजी. लेट्स पुट ऑल वैल्यूज, वी विल गेट दिस आंसर. डेल्टा टी एफ कैलकुलेटेड कितना रहेगा, केएफ इनटू एम, वी विल गेट दिस आंसर. तो यहाँ पे यूनिट कैलकुलेशन कैसा है, देखो मोलालिटी में ग्राम्स ग्राम्स कैंसिल है ना, तो मोल्स पर केजी आ रहा है. यहाँ पे ये मोल और ये मोल कैंसिल हो गया, ये केजी कैंसिल हो गया, आंसर किसमें आ गया, केल्विन में. सो दिस इज अ कैलकुलेटेड वैल्यू ऑफ डेल्टा टी एफ. आई क्या आएगा, डेल्टा टी एफ ऑब्जर्व बाय डेल्टा टी एफ कैलकुलेटेड. सो इफ यू टेक द रेशियो आई इज लेस देन 1, सो आई हियर इज लेस देन 1, इट इंडिकेट्स दैट दिस सॉल्यूट इज अंडरगॉन एसोसिएशन इन द सॉल्यूशन लाइक दिस. सो रिलेशनशिप बिटवीन डिग्री ऑफ एसोसिएशन एंड वेंट ऑफ फैक्टर फॉर दिस इज अल्फा इज इक्वल टू एन इंटू 1 - i अपॉन एन माइनस 1. So 2 into 1 minus 0.504 upon 2 minus 1 and alpha comes out to be 0.991. If you calculate percentage alpha, it will become 99.1. Samjha? So students, aaj ke liye bas itna hi. We will be meeting in our next lecture with more information. Thank you all for listening. If you like our efforts, please like the video, share it with your friends and subscribe the channel. Thank you.